इंसानों ने अपने लालच के लिए और अपने रहने के लिए जगह को पाने के लिए वनों की अंधाधुंध कटाई की और इसका रिजल्ट ये मिला कि जंगलों में रहने वाले खतरनाक जानवर अब लगातार इंसानों की तरफ आ रहे हैं। जो जानवर जंगल में रहते थे जैसे शेर, चीता, सांप, हाथी, वो अब इंसानी इलाकों में सरेआम घूम रहे हैं और जो इंसानों के लिए बहुत बड़ी समस्या है। हाल ही में दुनिया की सबसे खूबसूरत वैज्ञानिक कही जाने वाली रोजी मूरे ने यह दावा किया है कि अगर सांपों के ऊपर कंट्रोल नहीं किया गया तो ये आगे चलकर इंसानों के लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत बन सकते हैं, क्योंकि सांप जंगलों से निकलकर लगातार इंसानों की बस्तियों में हमला कर रहे हैं। बीते कुछ दिनों में सांप के अटैक के कई मामले सामने आए। मोरी के मुताबिक एवरग्लैंड्स के जंगल में रहने वाले सांप अब इंसानों के इलाके में आने लगे हैं। ये सांप जंगलों को छोड़कर इंसानों की तरफ बढ़ रहे हैं।